ओके, सो टुडे आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, राइट? दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शंस, राइट, इन विच वी विल डिस्कस द डिफरेंट टाइप ऑफ सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, एंड इट इज ऑल्सो रिलेटेड टू द हाइलोजन डेरिवेटिव्स चैप्टर, इट इज ऑल्सो रिलेटेड टू द अल्कोहल फिनॉल चैप्टर, राइट? It is also related to the nitrogen containing compound chapter, amine. So, in this topic, which I'm going to explain, you will consider lot of chapter will cover, lot of reactions which is related to the chapters will cover for board also, as well as for entrance. Is it clear? Just pay your attention about this electrophilic, right, substitution reaction. प्रीवियसली हमने डिस्कस किया था बहुत सारा रिएक्शन, कौन सा था? न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन इलेक्ट्रोफिलिक. जैसा मैंने बताया था आपको थ्री टाइप्स के सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होते हैं, न्यूक्लियोफिलिक, इलेक्ट्रोफिलिक एंड फ्री रेडिकल. अभी मैं इलेक्ट्रोफिलिक आज बता रहा हूँ, फिर फ्री रेडिकल, इसके बाद फिर एलिमिनेशन रिएक्शन और एडिशन रिएक्शन, राइट? सो सी दिस इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. पहले मैं ऐसा लिखता हूं, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन अकॉर्डिंग टू नेम वी कैन से दैट सब्स्टिट्यूशन टेक्स प्लेस बाई इलेक्ट्रोफाइल. हमने न्यूक्लियोफिलिक पढ़ा था एस एन रिएक्शन, दैट मीन्स वॉट सब्स्टिट्यूशन बाई न्यूक्लियोफाइल, एंड हियर आई एम गोइंग टू डिस्कस द सब्स्टिट्यूशन बाई द इलेक्ट्रोफाइल. ठीक है, तो ये दो टाइप्स के हो सकते हैं टाइप्स. इन फर्स्ट केस इट इज वॉट aromatic electrophilic substitution reaction, substitution reaction, this is called what? ARSE. And second one is what? Aliphatic electrophilic substitution reaction. Substitution reaction. That is called what? SE. But ये reaction बहुत ही uncommon होता है, right? This is uncommon. Rare. Uncommon reaction. Huh? This SE reaction means aliphatic electrophilic substitution reaction is what? Uncommon reaction. वेरी वेरी अनकॉमन रिएक्शन, राइट? सो नॉर्मली अगर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन की बात कर रहे हैं तो हमें किसकी बात करना है? एरोमेटिक की. सो नाउ आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट दिस एरोमेटिक, राइट, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. ठीक है, सो नाउ मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन दिस ARSE रिएक्शन. What is ARSE? This is called what? Aromatic electrophilic substitution. ठीक है, अब देखो यहां पे
as I told you in previous lecture, aromatic compound not give nucleophilic substitution reaction in general condition. Like benzene not go for the nucleophilic substitution reaction in normal condition. It can express nucleophilic substitution in presence of the specific condition, like that high temperature, pressure. Otherwise, electron withdrawing group present at ortho or para position. I hope you remember this part. So, electrophilic substitution reaction given by benzene, aromatic compound. What is the reason behind that? Why this aromatic compound give the electrophilic substitution reaction more easily, right, as compared to the nucleophilic substitution reaction? So, before explaining this substitution reaction, electrophilic substitution reaction of benzene, we should know the nature of this benzene, aromatic compound, right? Normally, I'm saying this what? Electrophilic substitution of benzene. I'm saying this what? Electrophilic substitution of benzene. Electrophilic substitution of benzene. Right? Electrophilic substitution of benzene. Chaliye dekhte hain. First, we see the nature of benzene. As you know that, what is the structure of benzene? We know that benzene, 6 carbon atom is what? Attached to each other hexagonally. Hexagonal structure. Like this one. Right? This is the benzene. Main explain karta hu, dekho dhyan se aate. Acche se samajh lo isko. Again. Like this. Now we know that every carbon atom is what? sp2 hybridized. As you know that in case of the benzene c6h6, every carbon atom is what? sp2 hybridized. Because of that, it having the alternate double bond. sp3 hybridization means what? जरा मेरी बात को बहुत अच्छे समझो यहाँ पे मैं क्या बता रहा हूँ. Very most important part. Means every carbon atom having what? 3 sp2 hybridized orbitals. क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? यहाँ पे देखो 6 होता है एटॉमिक नंबर. If I'm writing here, then we write what? समझो जरा यहाँ पे मैं क्या बताने वाला हूँ. 1s2, 2s2, 2p2. This is the electronic configuration. Here we get what? Two electrons. One electron will jump and go to the excited state. ये सब पढ़ा है आपने hybridization में अच्छे से. मैं जरा से यहाँ पे revise कर रहा हूँ आपको. देखो 1, 2, 3. Now in this case it go for the sp2 hybridization. 1s and 2p orbital undergo for this hybridization and form the 3sp2 hybridized orbital, and this is unhybridized orbital. I hope you understood this part. Here we can say that 3sp2 hybridized orbitals, and this is what? Unhybridized orbital. Right? This is what? Unhybridized orbital. Right? This is unhybridized orbital. So, ye teen hybridized orbital means what? It can combine with the sigma bond. Kyunki hybridized orbital aapas mein combine honge ya overlap karenge kisi aur orbital se, to sigma bond banayega. But ye jo p orbital hai, p orbital aapas mein parallel overlap karte hai, to pi bond bante hai. So, all these 6 carbon atom which present here is what? sp2
two hybridize. Here is the six carbon, and all six carbon atoms are what? sp2 hybridized. It means what? Every carbon having three sigma bond, like this one. See this. Here, this carbon also having this sigma bond. One more. Here is the sigma bond. Here is the sigma bond. Here is the sigma bond, and sigma bond. Now look at here. This carbon having three valency. 1, 2, 3. This carbon having three valency. 1, 2, 3. This is have three. This three valency by this sp2 hybridized orbital. Now every carbon atom having. ध्यान से मेरी बात को समझो बेटा यहाँ पे. Every carbon atom having one unhybridized p orbital. And we know that what is the shape of this p orbital? This is dumbbell shape. This is dumbbell shape. See, I'm not making design. मैं design नहीं बता बेटा, आपको समझा रहा हूँ. देखो ध्यान से, अच्छे से समझो इसको. मैं क्या बता रहा हूँ? I'm explaining the benzene structure. I hope you understood this part. This is the every carbon atom which is sp2 hybridized. ये देखो तीन वैलेंसी जो है वो दैट इज व्हाट sp2 हाइब्रिडाइज्ड हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स 1, 2, 3. एंड दिस इज येलो कलर इज व्हाट इंडिकेटिंग अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल. मींस इट्स बोथ लूप रिमेन एज इट इज. जो हाइब्रिडाइज हो जाता है उसका चेंज हो जाता है शेप, बट यहाँ पे दोनों का लूप एज इट इज रहेगा. ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गया बेटा. वेरी गुड. हियर इज द हाइड्रोजन. एज यू नो दैट एवरी कार्बन हैविंग वन वन हाइड्रोजन ऑल्सो. Now important part here, which I'm going to explain. Very most important part. Very, very most important part. See this. In this case, distance of this carbon and this carbon is same. Distance of this carbon and this carbon is same. This carbon and this carbon is same. This one is same. This one is same. So all carbon at present at the same distance. Because of that, these orbital can overlap sidewise, parallel. So if these orbital can overlap sidewise, then this can also overlap this sidewise. So if this one is overlap sidewise, then this can also overlap sidewise. This can also overlap sidewise. This can also overlap sidewise, and this can also overlap sidewise. I hope you understood this part. If upper loop will overlap, then definitely lower loop will also overlap to each other. That's why it formed the delocalized pi electron. Location of pi electron is not fixed. It can be combined here, it can be combined here, it can be combined here, it can be combined here. So when we are going to observe the benzene, then we get what? At the plane of benzene, upper side and lower side is what? Electron cloud present here. That's why it go for the electrophilic substitution reaction more easily as compared to the nucleophilic substitution reaction. I hope you understood this part. All of you understood this part? Please reply yes, to me. Sir. Yes, sir. Very good, beta. Chaliye. So now you understood this part of this benzene, right? So this is the structure of benzene, and this is called what delocalization of electron, because its location is not fixed. क्योंकि हर एक orbital तो equal distance पे है ना, तो ये भी overlap कर सकता है, ये भी कर सकता है, ये भी कर सकता है. तो benzene के plane पे हम देखेंगे तो upper और lower side में हमें क्या मिलेगा? Electron cloud, pi electron cloud मिलेगा. Clear है? ठीक है. If you want, then note down. Then we go for the other part. So nucleophilic substitution reaction कहाँ पे जाता है? Benzene में specific condition में. But electrophilic substitution reaction होता है किसमें? Normal condition में. Clear? अच्छा. Yes sir. अब suppose have you noted this? Can I move?
डन सर. वेरी गुड, चलेगा. दोज वर प्रेजेंट दीप, अभिषेक, अब्दुल, ध्यानेश, प्रतीक्षा, रुबिसा, लावरिन, सत्यम, सेल, मनीषा. मनीषा लास्ट टाइम बोर्ड लेक्चर में कहाँ थी बेटा आप? Yes, I had a doctor's appointment. Can I move? Okay, so this. So you understood why it is go for the electrophilic substitution reaction instead of this nucleophilic substitution reaction. Now, if I'm going to explain why this benzene not go for the addition reaction, electrophilic addition ki baat agar hum karte hain, see this. Suppose benzene give electrophilic addition. अगर एडिशन देता है तो क्या होगा? देखो यहाँ पे मेरी बात को समझो, यहाँ पे बेंजीन हो गया बेटा, यहाँ पे राइट, और यहाँ पे मैंने ले लिया ये कोई रिएजेंट. कोई भी रिएजेंट लेंगे तो वहां पे अगर डिसोसिएट होगा तो क्या देगा? इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल. ई मीन्स व्हाट? इलेक्ट्रोफाइल. एन मीन्स व्हाट? न्यूक्लियोफाइल. ठीक है, तो ये एड होंगे. सो मेरा सिंपल सा ये कहना है कि व्हाई बेंजीन नॉट गिव द एडिशन रिएक्शन While it is a highly unsaturated hydrocarbon. बेटा अगर किसी भी हाइड्रोकार्बन में डबल बॉन्ड पाई बॉन्ड आ गया तो क्या हो गया? अनसेचुरेटेड हो गया. और अनसेचुरेटेड हो गया मतलब क्या होगा? ये सेचुरेट होने की कोशिश करेगा स्टेबल होने के लिए. मीन्स एडिशन रिएक्शन इजिली देना चाहिए. लेकिन आपको पता है कि बेंजीन एडिशन रिएक्शन की जगह सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है while it is highly unsaturated due to presence of this 3 pi bond. 3 pi bond है इसके पास, हाईली अनसेचुरेटेड कंपाउंड है, लेकिन ये एडिशन की बजाय क्या देता है? सब्स्टिट्यूशन. राइट, एडिशन की बजाय क्या देता है? सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है. पहला रीजन तो मैंने आपको बता दिया कि इसका स्ट्रक्चर ही ऐसा होता है कि ये डीलोकलाइज होता है इलेक्ट्रॉन्स, पाई इलेक्ट्रॉन्स, और वेल स्टेबल न्यूक्लियस बनाता है बेंजीन का, एरोमेटिक कंपाउंड. नाउ सपोज ये एडिशन दे दिया, ये वाला बॉन्ड टूट गया. अगर ये बॉन्ड टूट गया तो यहाँ पे क्या बनेगा प्रोडक्ट? ये डबल बॉन्ड ऐसा रहेगा, ऐसा रहेगा. यहाँ पे सपोज आ गया एन यू और यहाँ पे आ गया इलेक्ट्रोफाइल ई, एडिशन रिएक्शन हो गया. यही तो होता है एडिशन. पाई बॉन्ड टूट गया और दो कार्बन पे, एडजेसेंट कार्बन पे दो एटम्स या ग्रुप अटैच हो गए, दैट बिकम व्हाट? एडिशन रिएक्शन. सो इन एडिशन रिएक्शन यू आर गेटिंग हियर, दिस इज व्हाट? एरोमेटिक कंपाउंड. और यहाँ पे लॉस ऑफ द एरोमेटिसिटी. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? इट इज नॉन एरोमेटिक कंपाउंड, non-aromatic, and because of the non-aromatic it is what? Less stable. So कोई भी ऐसा reaction नहीं देना चाहेगा benzene जिससे वो unstable हो जाए, वो stable रहना चाहेगा. It is what? More stable. You are observing here after addition reaction this aromatic benzene will lose its aromaticity. Due to that reason it will not give the addition reaction, instead of that give the substitution reaction. Now see here, if this benzene go for the substitution reaction, like this hydrogen will substituted by this electrophile and it form product like this one. Anyway, this is what? Substitution reaction, right? This is aromatic and even more stable aromatic compound. राइट, इट इज वॉट? एरोमेटिक, मोर स्टेबल, बेंजीन से भी ज्यादा स्टेबल हो जाएगा ये, राइट? इलेक्ट्रोफाइल प्रेजेंट होने की वजह से. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड व्हाट? इट इज गो फॉर व्हाट? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. दिस इज द ड्राइविंग फोर्स, बिकॉज दिस एरोमेटिक कंपाउंड कन्वर्ट टू एरोमेटिक कंपाउंड विच इज मोर स्टेबल, राइट? सो दैट्स व्हाई दिस रिएक्शन विल मूव टुवर्ड्स दिस फॉरवर्ड डायरेक्शन एंड गिव द इजिली इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन इन नॉर्मल कंडीशन. आई होप अंडरस्टूड दिस पार्ट. General things? Yes, sir. Very good. Very good. चलिए. Now I'm going to explain
general characteristics of electrophilic aromatic substitution reaction. ठीक है, तो दो चीजें मैंने बता दिया. एक तो बता दिया कि एरोमेटिक कंपाउंड में बेंजीन में बताने जा रहा हूं सब्स्टिट्यूशन, तो बेंजीन का स्ट्रक्चर कैसा है, और प्लस बेंजीन एडिशन रिएक्शन की बजाय सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ज्यादा इजिली देता है, ज्यादा फेवर करता है, रीजन बिहाइंड दैट. ठीक है, चलिए ओके. इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के बाद इसकी एरोमेटिसिटी क्या रहती है, मेंटेन रहती है और स्टेबल कंपाउंड बनाता है, राइट ना. चलिए आगे चलते हैं. अब नाउ आई एम गोइंग टू राइट दिस सम इंपॉर्टेंट कंडीशंस. कह सकते हैं यस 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 ठीक है. आप खुद से रिएक्शन करोगे, मैं समझा रहा हूं आपको, खुद से आप रिएक्शन करोगे. हाँ ओके. नाउ सी दिस, नेक्स्ट पार्ट इज व्हाट, जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है, जनरल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. ठीक है, देखिए क्या है यहाँ पे, कैसा है. क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं, सीधे वन बाय वन मैं पॉइंट लिखता हूं फिर आपको एक्सप्लेन करता हूं. ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट इज व्हाट, सी ठीक है, सो रिएक्शन गिवन बाय दोज कंपाउंड those compounds, right, which have electrophile as a leaving group. Leaving group, right? Right. In benzene, most common leaving group is what? Hydrogen. Benzene se kya normally replace hoga? Hydrogen. In H plus form, right now is H plus. Other leaving group like that, acetic acid or थर्ड ब्यूटाइल ग्रुप, दीज आर द लिविंग ग्रुप. ठीक है, राइट. तो इसका मतलब कंडीशन क्या हो गया, सो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन
right? Electrophilic substitution reaction can only possible if at least one carbon of ring has hydrogen atom. Hydrogen atom. It means what? Only hydrogen atom can replace. Right. Hydrogen atom can replace. Are you getting my point? So only those aromatic compound can give, yeah, benzene can give the electrophilic substitution reaction which in which at least one carbon having hydrogen atom. Second important point is what? Second important point. This is, see here. In this case, hydrogen is replaced by what? Electrophile. Right. In this case, hydrogen atom of ring is replaced by electrophile. And it forms this compound like E, and here it replaces what? H plus. Is it clear? Third point. In case of benzene, just see this. Just देखो बेटा यहाँ पे एक important part, basic चीजें हैं, but यहाँ पे समझना पड़ेगा आपको. जैसे X ले लिया मैंने यहाँ पे. Here I'm taking this for aromatic only, beta. For aromatic, deep for aromatic. Huh? Now I'm explaining just for aromatic. Huh? Here I'm taking this X. Here I'm taking this. Here I'm taking this. What is the difference in these structures? Can you say that? Okay. So can you say that? What is the difference in these structures? Different positions on the benzene ring. No. Listen. Very important part. If I'm going to give the numbering of this carbon when I start here, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Here start from here, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Here start from here, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Here start from here, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Means all are same. We give position ortho or para only for second substituent. जब दूसरा कोई एटम और ग्रुप आएगा तो उसके लिए हम पोजीशन देते हैं आर्थो और पैरा एंड मेटा. सो इन दिस केस सेकेंड एंड फोर्थ पोजीशन इज व्हाट, सॉरी सेकेंड एंड सिक्स पोजीशन इज व्हाट, आर्थो पोजीशन. थर्ड एंड फिफ्थ पोजीशन इज व्हाट, मेटा पोजीशन. एंड फोर्थ पोजीशन इज व्हाट, पैरा पोजीशन.
ओनली फॉर सेकेंड सब्स्टिट्यूएंट लिख लो कहीं पे, ओनली फॉर सेकेंड सब्स्टिट्यूएंट, राइट। तो देखो बेटा यहाँ पे अगर हम देना होगा नाम तो ये होगा ऑर्थो पोजिशन, ये होगा मेटा पोजिशन और ये होगा पैरा पोजिशन। फॉर दिस वन, दिस वन इज द ऑर्थो एंड दिस इज व्हाट मेटा एंड दिस इज व्हाट पैरा। हियर वी कैन से दैट दिस इज सॉरी ऑर्थो, दिस इज व्हाट मेटा एंड दिस इज व्हाट पैरा, एंड दिस केस अगेन ऑर्थो मेटा एंड पैरा। आर यू एग्री विद दिस? So all carbons are same. That's why in mono substitution, in mono electrophilic substitution, only one kind of product is formed. अगर बेंजीन में कोई भी मोनो सब्स्टिट्यूशन होता है तो वो एक ही टाइप का प्रोडक्ट बनाएगा। इट इज नॉट रिलेटेड टू द पोजिशन, क्योंकि फर्स्ट के लिए हर एक पोजिशन क्या है, वन है। आर यू एग्री विद दिस? गुड, नोट डाउन दिस पार्ट, नोट डाउन दिस पार्ट ऑल्सो। लिखते हैं यहाँ पे ऑल ऑफ देम। सो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या नोट डाउन करना था हमें, यहाँ पे लिखेंगे बेंजीन फॉर्म्स ओनली वन mono substituted benzene, right? Because all carbons and all the six hydrogen of benzene are identical. Okay, all these are what, identical, all carbon and all benzene are what, or hydrogen or what, identical. किसी कोई कंफ्यूजन इसमें नहीं? चलिए आगे चलते हैं। फोर्थ वन, फोर्थ only those reagents give electrophilic substitution reaction which on dissociation give strong electrophile
राइट. सो ओनली दोज रिएजेंट, जैसे मैंने ये ले लिया बेटा यहां पे आर सी ओ सी एल. When it is dissociate, then it form what? R C double bond O plus and C L minus. ये electrophile, strong electrophile. तो ऐसा reagent electrophilic substitution देंगे जो electrophile दे सकते हैं, strong electrophile on dissociation, right? I will give lot of example. Just note down this part. Now, after that, fifth point. Electrophilic substitution SE generally takes place in presence of Lewis acid. अब आपको पता है Lewis acid क्या होता है? Those have capacity to accept the pair of electron, right? As catalyst. इसका क्या रोल होता है मैं आपको explain करता हूँ. Catalyst, right? Some example. Examples like AlX3 ठीक है, एनहाइड्रस लेंगे. हाँ, इट इज नॉट मॉइस्चर फ्री होना चाहिए. राइट हियर एनहाइड्रस AlCl3 एनहाइड्रस ZnCl2 एनहाइड्रस SnCl4 anhydrous anhydrous Sb Cl5 otherwise sorry Sb F5 and BF3. Listen, all these are Lewis acid, acid because they have capacity to accept the pair of electron. Are you getting my point? For example, see this, what I'm explaining here. Suppose if I'm taking here, very simple example I'm taking here, like that RX. And here I'm taking this AlCl3. So here is the lone pair of electron. Halogen having lone pair of electron, as you know that. And here is the vacant orbital of this aluminium. So this lone pair of electron can transfer here and it will be shift. So what I will get here? It will be break here and it form this what? R plus and AlCl3X minus. So now it become what? Electrophile and it become what? Nucleophile. I hope you understood this part. That's why this Lewis acid is important. Because of this what? Formation of electrophile. Is it clear? अब देख लो ना dissociate होकर के क्या बना दिया, plus और minus. Plus जो हो गया वो electrophile हो गया और बाद जो minus हुआ that is what? Nucleophile. ठीक है? Okay. One note here. In note we write nitration and sulfonation nitration and sulfonation reactions takes place in presence of proton acids. ये reaction आएगा आपको समझ में आएगा तब. हाँ, mechanism के साथ में समझाऊंगा. Just note down this part.
Yes. So Lewis acid का role क्या होता है बेटा यहाँ पे reaction में, electrophilic substitution में? It will dissociate the reagents and form the electrophile. तो चलिए अभी जनरल रिएक्शन देखेंगे और इसका मैकेनिज्म देखते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कैसे होता है बेंजीन में, ठीक है? चले आगे। अरे 11 से 10 कौन हो गया, कौन गया अभी? मनीषा, ओके देखो बेटा यहाँ पे फर्स्ट टाइम राइटिंग दिस रिएक्शन, जनरल रिएक्शन है, जरा ध्यान से समझो यहाँ पे इसको, चीजों को। जनरल रिएक्शन आपको सारी चीजें समझ में आएंगी, हर एक रिएक्शन आप कर पाओगे अपने से। जनरल रिएक्शन में मैं लेता हूँ एक बेंजीन, और यहाँ पे ले लिया मैंने H, हर एक कार्बन के पास H है, मैं ये सिर्फ यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि इसे रिप्लेस करना है, आप यहाँ पे भी कर सकते हो, यहाँ पे भी कोई डिफरेंस नहीं है, मैंने आपको एक्सप्लेन किया अभी, ठीक है? अब यहाँ पे मैं रिएजेंट लेता हूँ, दैट इज अ सबस्ट्रेट एंड नाउ आई एम टेकिंग दिस रिएजेंट E, ठीक है? आई एम टेकिंग दिस रिएजेंट, चलिए यहाँ पे रिएजेंट ले लेता हूँ मैं, दिस रिएजेंट इज व्हाट E एंड Nu, ठीक है? Now this reaction takes place in presence of Lewis acid. Catalyst Lewis acid, huh? Catalyst. So what product will form here? Product क्या मिलेगा यहाँ पे? देखो यहाँ पे क्या आ जाएगा, E आ जाएगा, राइट? और क्या मिला अपने को, Nu, और यहां से क्या गया, H प्लस। सो दिस इज व्हाट सबस्ट्रेट, ये क्या हो गया रिएजेंट, ये क्या मिला प्रोडक्ट इन प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट, एंड दिस इज व्हाट बाय प्रोडक्ट। ये जनरल चीजें हो गई। अब मुझे ये दिखाना है मैकेनिज्म के थ्रू कि हाउ दिस रिएक्शन टेक्स प्लेस, हाउ दिस इलेक्ट्रोफाइल रिप्लेस दिस हाइड्रोजन एंड गिव द इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, क्लियर? तो सी दिस स्टेप वाइज, आई एम गोइंग टू राइट दिस मैकेनिज्म प्रॉपरली स्टेप वाइज, देखो ध्यान से आप। सो फर्स्ट आई एम टेकिंग हियर स्टेप वन, देखो मैकेनिज्म लिखना सीखो यहाँ पे, स्टेप वाइज कैसे लिखते हैं, कैसे दिखाते हैं। फर्स्ट आई एम टेकिंग व्हाट स्टेप वन, व्हाट इज गोइंग ऑन इन दिस स्टेप वन, फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल, राइट हियर, फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। देखो बेटा इलेक्ट्रोफाइल कैसे बन रहा है यहाँ पे, उसमें एसिड के एसिड जो होता है लेविस एसिड, उसका रोल होता है, इंपॉर्टेंट रोल होता है, बट देखो यहाँ पे कैसे हो रहा है रिएक्शन, देखो सी दिस। सो कैन से दैट ई एंड न्यूक्लियोफाइल इन प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट, इट विल डिसोसिएट लाइक दिस, क्योंकि इसको ऑब्स्ट्रैक्ट करेगा, सो इट फॉर्म व्हाट ई प्लस एंड
न्यूक्लियोफाइल माइनस, ये अपने आप नहीं होगा डिसोसिएशन, इस कैटलिस्ट की वजह से होगा, राइट इसकी वजह से ही यहाँ पे डिसोसिएशन होगा, दैट्स व्हाट इज इंपॉर्टेंट. तो ये ब्रेक हो गया यहाँ पे, ये प्लस बना दिया और ये माइनस, एंड दिस इज व्हाट इलेक्ट्रोफाइल, दिस इज व्हाट इलेक्ट्रोफाइल. इलेक्ट्रोफाइल हो गया. अब नाउ आई एम गोइंग टू राइट द स्टेप टू. ठीक है, एक्चुअली इलेक्ट्रोफाइल के बाद स्टेप टू नहीं लिखते, इलेक्ट्रोफाइल के फॉर्मेशन में ये स्टेप आ जाता है. तो फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल एंड अटैक ऑन बेंजीन ऐसा लिख सकते हैं. तो मैं यहीं पे मेंशन कर देता हूँ, इलेक्ट्रोफाइल एंड अटैक ऑन बेंजीन. बेंजीन पे अटैक भी करेगा उसी समय. तो इसका मतलब जो प्रोसेस हुआ कैसा हो गया अपना, देखो हियर आई एम राइटिंग दिस बेंजीन, यहाँ पे अभी सपोज यहाँ पे हाइड्रोजन है, एकदम ध्यान से समझो. नाउ दिस इज व्हाट इलेक्ट्रोफाइल प्लस. So this pi electron will approach to this electrophile. Definitely, इसमें कोई शक नहीं आपको. So what product will form here? Right. यहाँ पे हम इसको क्या बोलते हैं? Addition हो रहा है किसका? Electrophile का. ठीक है. So product क्या बना यहाँ पे? देखो जरा ध्यान से. I am getting this product. Huh? ये है यहाँ पे एज इट इज है, एकदम अच्छे से समझो बेटा. यहाँ पे हाँ हाइड्रोजन और यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल आ गया, तो किसको अप्रोच किया? यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल अटैच हो गया. तो हियर क्रिएट व्हाट? प्लस चार्ज. यहाँ पे प्लस चार्ज आ गया. क्या ये बात समझ में आई आपको? दिस यहाँ पे डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन की, ये पाई इलेक्ट्रॉन इसको अप्रोच किया, यहाँ पे अटैच हो गया, तो यहाँ पे डिफिशियंसी क्रिएट हो गई, दिस इज व्हाट प्लस चार्ज. अब ये अपने आप को स्टेबलाइज करेगा, राइट? हाउ इट विल स्टेबलाइज? बाय द रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर. इलेक्ट्रोफाइल के अटैक के बाद ये अच्छा खासा स्टेबलाइज हो जाता है, राइट ना? एंड दिस इज कॉल्ड व्हाट? अरेनियम आयन. दिस इज कॉल्ड व्हाट? अरेनियम आयन. और ये अरेनियम आयन जो होता है, दैट इज व्हाट स्टेबलाइज बाय द रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर. हाउ इट फॉर्म दिस? सी दिस. अब आपको पता है कि ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मूव कर सकता है, तो ये देगा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर लाइक दिस वन. ठीक है बेटा, एच ई यहाँ पे आ गया प्लस. अभी ये यहाँ पे मूव हो सकता है, कैन गेट दिस स्ट्रक्चर. ठीक है, ये राइट. ओवरऑल हम देखेंगे तो बेंजीन का रिंग कैसा लगेगा हमें? एरोनियम अरोनियम आयन. अरोनियम आयन इज व्हाट? लाइक दिस वन. एच कुछ ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं लाइक दिस वन. दिस इज द अरोनियम आयन. क्लियर है? This is the stabilized by the resonating structure. We can write here. We can write here what arenium ion. ध्यान से देखना यहाँ पे. Arenium ion is stabilized
stabilized by resonance. ठीक है, stabilized by resonance. Clear है? अब देखो step second होगा. हाँ, now I'm going to write the step second. ठीक है, स्टेप सेकंड में क्या होगा? एलिमिनेशन ऑफ लिविंग ग्रुप. ठीक है, लिविंग ग्रुप कैसे एलिमिनेट हो रहा है देखते हैं. मैं भी मूव करता हूँ ऊपर, टेंशन मतलब पहले समझ लो अच्छे से. अब यहां से मैं स्ट्रक्चर ले लिया कोई भी एक, ये चलो ले लिया, इसको ले लिया मैंने. लाइक दिस, यहां पे मैंने लिख दिया ई और यहां पे ले लिया एच. यही तो है डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड एंड हियर इज व्हाट प्लस. ठीक है, सो नाउ दिस न्यूक्लियोफाइल विल प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल. दिस इज विच वन इज रिलीज हियर. यहाँ पे देख रहे हो ना, रिलीज हुआ है न्यूक्लियोफाइल ये. ठीक है, एनयू प्लस. सो व्हाट इज द रोल ऑफ दिस एनयू प्लस? सॉरी, एनयू माइनस, आई एम सॉरी, दैट इज न्यूक्लियोफाइल. So this will be abstract this hydrogen. ये बेटा hydrogen को abstract करेगा, right? यहाँ से. ठीक है, तो ये hydrogen कैसे निकलेगा? अपने electron को छोड़ देगा यहाँ पे. यहाँ पे double bond हो गया. So what product will form here? I hope understood this part. Mechanism सबको समझ में आया क्या बेटा? Yes. Very good. कुछ है नहीं इसमें, mechanism बहुत easy है, आराम से आपको समझ में आया होगा. ठीक है, now write this part. General reactions लेके mechanism तक. और मैं पूरा include करके अगर लिखना चाहूँ सबको एक साथ तो कैसे लिखूंगा मैं? इलेक्ट्रोफाइल पहले अटैक करता है, फिर न्यूक्लियोफाइल यहाँ से अटैक करके इसको निकाल लेता है. ठीक है, अब रिएक्शन एक देखेंगे तो उसमें आपको सारी चीजें समझ में आएंगी कैसे होता है. मैं एक एग्जांपल बताता हूँ आपको. ठीक है, ओके, जस्ट नोट डाउन दिस पार्ट coming.
ओके हैव डन यस चलिए नाउ आई एम गोइंग टू राइट दिस सर सम कॉमन इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन गिवन बाय बेंजीन ठीक है जैसे यहां पे मैं बेंजीन ले लेता हूं C6H6 H5H लिखता हूं मैं दैट विल बी रिप्लेस ठीक है नाउ हियर इज व्हाट रिएजेंट्स कौन कौन से रिएजेंट्स यूज होंगे फिर आपको रिएक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कभी भी हाँ हियर व्हाट इज व्हाट रिएजेंट्स रिएजेंट्स ठीक है कैटलिक कौन सा रिएजेंट यूज होगा कौन सा कैटलिस्ट यूज होगा रिएजेंट कैटलिस्ट नॉर्मली आपके यूज के लिए इतना ये सफिशियंट है जो यूज होते हैं सारे रिएक्शन आ जाएंगे आपके ठीक है रिएक्टिंग स्पेसीज या इलेक्ट्रोफाइल कह सकते हैं इसमें से इलेक्ट्रोफाइल क्या बनेगा इलेक्ट्रोफाइल ठीक है प्रोडक्ट क्या प्रोडक्ट बनेगा ठीक है देखते हैं आपसे वन बाय वन देखता हूं मैं जैसे यहां से ले लिया पहले इसको अगर बेंजीन पे ये रिएक्ट करेगा कौन सा रिएजेंट कॉन्ग HNO3 राइट कॉन्क H2SO4 दोनों के कॉम्बिनेशन होते हैं नाइट्रेशन के हाँ यहां पे क्या बनेगा तो डेफिनेटली अपना प्रोडक्ट क्या बनेगा यहाँ पे ध्यान से देखना C6H5 और यहाँ पे क्या आ जाएगा NO2 ठीक है दिस इज कॉल्ड व्हाट नाइट्रोबेंजीन क्या बोलेंगे इसको नाइट्रोबेंजीन और इस रिएक्शन का नाम है नाइट्रेशन तुम क्या बोलते हैं नाइट्रेशन ये सारे रिएक्शन मैं इंडिविजुअली आपको एक्सप्लेन करूंगा नाइट्रेशन कैसे होता है कैसे ये इलेक्ट्रोफाइल फॉर्म करता है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा ठीक है तो डोंट वरी जस्ट यहाँ पे एक छोटा सा मैं आपको एक मीन्स रिवीजन के लिए टेबल दे देता हूँ चार्ट तो आपको थोड़ा सा रिवीजन के लिए इजी हो जाएगा ठीक है फ्यूचर में यहाँ पे देखो दूसरा है कॉन्क H2SO4 ठीक है और इसको बोलते हैं फ्यूमिंग सल्फ्यूरिक एसिड है फ्यूमिंग सल्फ्यूरिक एसिड है यहां पे प्रोडक्ट क्या बनेगा अपना जो इलेक्ट्रोफाइल होगा दैट इज व्हाट तो ये इससे रिलेटेड है यहाँ पे कंफ्यूज मत होना विल बी हियर वी विल गेट SO3H+ एज इलेक्ट्रोफाइल तो डेफिनेटली प्रोडक्ट क्या बन जाएगा अपना बेंजीन सल्फोनिक एसिड दैट इज कॉल्ड व्हाट सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन ठीक है नाम मैं बाद में लिख देता हूँ सबका एक साथ Then here next one is what? If our reagent is what? X2. That can be chlorine or bromine. Right? And anhydrous. Lewis acid, huh? AlX3.
ठीक है, तो क्या मिलेगा प्रोडक्ट यहाँ पे, देखो यहाँ पे क्या मिलने वाला अपने को, एज अ एक्स प्लस मिलेगा इलेक्ट्रोफाइल। तो डेफिनेटली जो प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा अपना, C6H5X, sorry, that should be what? Yes, that should be what? X, right? X plus मिला, but इसी reaction को अगर मैंने ऐसा कर दिया, देखो ये इसकी और presentation क्या हो सकते हैं, और यहाँ पे क्या ले सकता हूँ मैं, और मैं I2 भी ले सकता हूँ heat करा के, या फिर Fe heat, राइट right? ये भी कंडीशंस हो सकते हैं, यहाँ पे प्रोडक्ट मिलता है। अब जरा देखो यहाँ पे मैं जब करने जा रहा हूँ वो क्या है, नेक्स्ट रिएजेंट इज व्हाट, Rx, और इन प्रेजेंस ऑफ एनहाइड्रस AlCl3 एंड हीट, यहाँ पे जो इलेक्ट्रोफाइल बनेगा दैट इज व्हाट, R प्लस। सो आवर प्रोडक्ट विल बी व्हाट, C6H5R, and here can say that next one, if I'm taking reagent like that R, ये सारे reactions आपको मिलेंगे, ये सब board में भी आने वाला है, तो ये सब चीजें जरा ध्यान से देखो, board related और entrance related सब है इसमें। Cl, here I'm taking again anhydrous AlCl3 under heat, क्या मिलने वाला है अपने को reagent, then we get what, RC double bond O plus, that is reagent, so product जो मिलेगा अपने को, we get this C6H5, right, what will get here, C double bond O R, ठीक है, जैसे यहाँ पे था R और यहाँ पे था X, ठीक है, और एजेंट लेते हैं लाइक दैट, हियर आई एम टेकिंग दिस CO प्लस HCl, ठीक है, एनहाइड्रस ZnCl2, यहाँ पे मिल जाएगा आपको, क्या मिल रहा है यहाँ पे, इलेक्ट्रोफाइल क्या फॉर्म हो रहा है यहाँ पे बेटा, सॉरी ZnCl2 यहाँ पे नहीं है, जस्ट बेटा HCl एंड एड्रेस AlCl3 हो सकता है, and CuCl2, CU2Cl2, then our reagent is what, RC double bond O plus, means our product will be what, बहुत famous reaction है ये, 5 C double bond OH, ठीक है, next one is what, here is what, CH2O plus HCl and hydrous ZnCl2, ठीक, क्या मिलेगा प्रोडक्ट अपने को, CH2OH plus, then our product will be what, C6H5 and CH2Cl, एक और रिएक्शन है यहाँ पे, here this is what,
first Zn Cn, पहले ऐसा लेते हैं, फर्स्ट आई एम टेकिंग HCN हाइड्रोजन साइनाइड, देन एनहाइड्रेस ZnCl2 और ZnCn twice HCl and second hydrolysis. That is what H2O. Okay. So what total will form here? HC double bond NH. Here it is what? Plus. So now our product will be what? C6H5, and here we get what? CHO. Okay. ये इतने सारे रिएक्शन हो गए, राइट? अब जरा देखो यहाँ पे, इस रिएक्शन का नाम क्या होगा, इसका नाम क्या होगा, मैं लिखता हूँ सबका नाम, और ये सारे रिएक्शन इंपॉर्टेंट हैं, राइट? सारे सारे रिएक्शन इंपॉर्टेंट है. जैसे मैं यहाँ पे थोड़ा शिफ्ट करता हूँ इसको बेंजीन के लिए. सो नाउ इट्स नेम इज व्हाट? नाइट्रेशन, ये तो मैंने लिख दिया. यहाँ पे इसका नाम है बेटा सल्फोनेशन. सल्फोनेशन, दिस इज व्हाट? हैलोजिनेशन. दिस इज कॉल्ड व्हाट? अल्काइलेशन, फिडलक्रॉफ्ट अल्काइलेशन. दिस इज व्हाट? फिडलक्रॉफ्ट अल्काइलेशन. दिस इज व्हाट? फिडलक्रॉफ्ट असाइलेशन. फिडलक्रॉफ्ट असाइलेशन, राइट? नाउ दिस रिएक्शन इज व्हाट? गटरमैन कोच फॉर्मुलेशन. डीएड बनता है तो दैट इज कॉल्ड व्हाट? गटरमैन कोच फॉर्मुलेशन. फॉर्मुलेशन, राइट? यहां पे इसका रिएक्शन क्या नाम हो जाता है? क्लोरोमेथाइलेशन, ब्लैंस रिएक्शन. एंड दिस इज व्हाट? गटरमैन फॉर्मुलेशन. So these are the reaction, electrophilic substitution reactions, right? और इतने के बारे में हमको डिस्कस करना है electrophilic substitution reaction में, जिसमें सारी चीजें कवर हो जाएंगी, ठीक है? Note down कर लो इसको. सर लास्ट क्या लिखा है? गटरमैन फॉर्मुलेशन. गटरमैन फॉर्मुलेशन, अच्छा फिफ्थ क्या है? फिडलक्रॉफ्ट असाइलेशन. फिडलक्रॉफ्ट असाइलेशन नेम रिएक्शन. ये सारे रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड में भी के लिए इंपॉर्टेंट है. फिडलक्रॉफ्ट असाइलेशन, अल्काइलेशन, गटरमैन रिएक्शन,
बट हैलोजन के साथ में होता है, तो वो भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको, टेंशन मत लो, सब कुछ एक्सप्लेन करता हूँ। जनरल चीजें पता चल गई, नो प्रॉब्लम। हो गया ये? यस सर। चलिए कुछ इंटरेस्टिंग पार्ट है, जैसे अगर ऑलरेडी बेंजीन में कोई सब्स्टिट्यूएंट्स प्रेजेंट है तो क्या उसके ऊपर इफेक्ट गिरेगा इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का, ठीक है देखते हैं अभी। Okay, now see this here, effect of substituent on reactivity and orientation. समझ लो इसको क्या है, जैसे फर्स्ट if any group present which show the plus rr plus m effect, a plus r otherwise plus m aapko pata hai right, dekho yahan pe group plus r और प्लस एम, राइट, दिस ग्रुप व्हाट इज द रोल ऑफ दिस ग्रुप, प्लस आर और प्लस एम का मतलब क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन को देता है बेंजीन रिंग में, राइट ना, सो वी कैन से दैट दिस ग्रुप इंक्रीज इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, राइट है, मैंने आपको अच्छे से समझा जीओसी में, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इन बेंजीन, राइट, और इसके प्रेजेंटेशन की वजह से उसकी रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी बेंजीन की, राइट है,
कौन कौन से होते हैं? ऐसे रिएजेंट जिसके पास नेगेटिव चार्ज है, राइट, कैन से दैट हैविंग नेगेटिव चार्ज अदरवाइज हैज एटलीस्ट वन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, राइट है? तो कोई भी ग्रुप जिसके पास नेगेटिव चार्ज या लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, दैट कैन शो द प्लस आर और प्लस एम इफेक्ट। आपको अच्छे से पता है। एग्जाम्पल देखो, जैसे हियर आई एम टेकिंग दिस ओ माइनस, हियर आई एम टेकिंग NH2, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे। आई एम टेकिंग OH, हैविंग लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। आई एम टेकिंग OR, हैविंग लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। आई एम टेकिंग NH COR, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। आई एम टेकिंग X, हैविंग लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। आपको पता है ये चीजें ना? ठीक है, one important part यहाँ पे ये देखो, note है, here we can write this, alkyl group is also plus R group and it give इलेक्ट्रॉन टू द बेंजीन बाय हाइपर कॉन्जुगेशन। ये भी पढ़ा है आपने, हाइपर कॉन्जुगेशन के थ्रू ये देगा इलेक्ट्रॉन, ठीक है। एंड नेक्स्ट पॉइंट इज व्हाट, फिनाइल ग्रुप इज आल्सो plus R group due to high electron density of the ring. ये condition हो गया, बताया, समझ आया कि high electron density of the ring. So because of that, this alkyl group and phenyl group also show the plus M effect. That is important part. Now, what is the role of this plus R otherwise plus M effect? जैसे एक देखो यहाँ पे example, देखो आपको चीजें समझ में आएंगी, यहाँ पे आपका दिमाग खुलेगा। See this example. Suppose if I'm taking this benzene, देखो यहाँ पे ये ले लिया बेटा बेंजीन हमने, ठीक है। और यहाँ पे कोई ग्रुप है, ऐसा ग्रुप है जिसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है या नेगेटिव चार्ज है, समझ लो। सो व्हाट विल बी द रोल ऑफ दिस ग्रुप लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन? ये डोनेट करेगा इलेक्ट्रॉन, देखो यहाँ पे कैसे करेगा, दिस इलेक्ट्रॉन पे शिफ्ट हियर, तो यहाँ पे आ जाएगा। नाउ इट गिव द रेजोनेंस स्ट्रक्चर, बहुत अच्छे समझो। यहाँ पे हो गया डी, डबल बॉन्ड हो गया यहाँ पे, ठीक है बेटा।
और यहाँ पे हो गया नेगेटिव चार्ज, ठीक है, ये डबल बॉन्ड हो गया, ये डबल बॉन्ड हो गया. नाउ सी दिस, हियर इज प्लस, हियर इज माइनस. नाउ इट कैन बी शिफ्ट हियर, राइट, इन दोनों के बीच में जाएगा ये. तो ये लोन पेयर यहाँ पे आ जाएगा. व्हाट स्ट्रक्चर विल ड्रॉ हियर, ठीक है, यहाँ पे आ गया माइनस, यहाँ पे प्लस है ऑलरेडी. हाँ, अब ये यहाँ पे आया तो ये यहाँ पे आ जाएगा. Plus and here is what lone pair of electrons. Now you are observing here. Suppose यहाँ पे कोई group है. Suppose यहाँ पे कोई एक मैं atom ले लेता हूँ. जरा मेरी बात को एकदम ध्यान समझना बेटा यहाँ पे. Suppose मैंने एक ऐसा ले लिया OH, ठीक है, benzene है यहाँ पे. अब इसके ऊपर अगर electrophile attack करेगा तो कहाँ पे attack करेगा? आप मुझे जरा ये structure देख के बताओ. इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो रही है बिकॉज ऑफ द प्लस एम इफेक्ट, बट कहां पे इंक्रीज हो रही है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीजेस एट व्हाट? ऑर्थो पोजीशन, पैरा पोजीशन एंड ऑर्थो पोजीशन. बिकॉज ऑफ दैट, बिकॉज ऑफ दैट, बिकॉज ऑफ दैट जो सब्स्टिट्यूशन होगा, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होगा, वो कहां पे होगा? ऑर्थो पैरा या फिर ऑर्थो पोजीशन पे होगा. That's why, because of this presence of the plus R and plus M effect, electrophilic substitution reaction takes place in aromatic compound at the ortho and para position. और मैंने आपको सिखाया है कि जब second substituent आता है तो उसके लिए हम ortho और para position देते हैं नाम. और ortho para पे ही substitution क्यों होता है electrophile का? क्योंकि आप देख रहे हो कि electron density वहां पे ही ज्यादा create हो रही है. Are you agree with this? Yes, sir. Very good. नोट डाउन करो. यहाँ पे ये समझ में आ गया आपको? ठीक है, तो यहाँ पे एक नोट लिखते हैं. क्या नोट लिखेंगे? क्या इंपॉर्टेंट नोट है यहाँ पे?
plus R group, right? Plus R group is ortho para directing group. क्या आपको समझ में आए? क्या आपको समझ में आया? की बात समझ में आई आपको? यस, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होते हैं, ठीक है? डायरेक्टिंग ग्रुप, और यहां पे ये ऐड कर देते हैं एंड एक्टिवेटिंग ग्रुप. मतलब क्या होता है? बेंजीन रिंग को एक्टिवेट कर देता है, ठीक है? एक्सेप्ट, एक यहां पे एक्सेप्शनल केस भी है, ये भी इंपॉर्टेंट पार्ट है. और वो क्यों है? मैंने बताया था, ठीक है? एक्सेप्ट हैलोजन्स, इसको बोलेंगे हैलो ग्रुप. विच आर डी एक्टिवेटिंग ग्रुप. ये क्यों, क्या रीजन था इसका? मैंने बताया था कि अगर हैलोजन है यहां पे एक्स, तो दो चीजें होती है यहां पे. लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो ये मेसोमेरिक इफेक्ट शो करेगा, प्लस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस है तो यहाँ पे इंडक्टिव इफेक्ट शो करेगा. बट यहाँ पे माइनस आई इफेक्ट विल बी डोमिनेंट ऑन द प्लस एम इफेक्ट. आई होप यू अंडरस्टूड दिस पार्ट. मैंने बताया था ना यहाँ पे इंडक्टिव इफेक्ट डोमिनेट कर जाता है, इसके लिए इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम कर देता है. मींस व्हाट? दैट इज डी एक्टिवेटिंग ग्रुप. अदरवाइज ऑल प्लस आर शो द एक्टिवेटिंग ग्रुप एंड ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप. ये डी एक्टिवेटिंग है बट ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ही है. मतलब क्या हो गया इसका? इसका कहने का मतलब हो गया इसका कि अगर हैलोजन एटम प्रेजेंट है बेंजीन में, तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रहेगा वो उतना स्ट्रांगली उतना अच्छे से नहीं होगा, क्योंकि ये डीएक्टिवेट कर दिया बेंजीन को. लेकिन अदर कोई ग्रुप ऐसा प्रेजेंट है यहाँ पे, जैसे OH प्रेजेंट है, NH2 प्रेजेंट है, दे आर हाईली एक्टिवेटिंग ग्रुप. ये बेंजीन को बहुत एक्टिवेट कर देते हैं ऑर्थो पैरा पोजिशन को, और वहां पे सब्स्टिट्यूशन आराम से हो जाता है, ठीक है? बट हैलोजन के प्रेजेंस में एक्टिविटी कम हो गई बेंजीन की, फिर भी अगर सब्स्टिट्यूशन होगा तो ऑर्थो पैरा पे ही होगा. क्लियर? नोट डाउन दिस पार्ट. और एक्टिवेटिंग पावर का मैंने यहां पे तो दिया था आपको, पहले भी सिखाया था, फिर भी यहां पे एक लिख लेते हैं, ठीक है? यहां पे लिख लेते हैं ऐसा एक्टिवेटिंग पावर. हाँ, तो देखो O माइनस इज व्हाट? मोर एक्टिवेटिंग ग्रुप एज कंपेयर टू द NH NR2, that is more than what? NHR, that will be more than what? NH2, that will be more than what? OH. OH, OR, then NH. Then primary alkyl group, then secondary alkyl group, 2° R, ठीक है? Then tertiary, 3° R. हाँ, इसको 2° यहाँ पे 1° लिख देता हूँ, that will be better. 1° R, ठीक है? Then benzene, C6H5 phenyl group. हाँ, ये सीक्वेंस हो गया, ठीक है?
have done? Yes, sir. Okay. No, see. अब यहाँ पे देखो रिएक्टिविटी इंपॉर्टेंट पॉइंट मोनो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन directly proportional to the activating power of plus R group. Right? जैसे यहां पे देखो अगर ये ले लिया मैंने बेंजीन और यहां पे ले लिया सी एस थ्री ग्रुप, ठीक है, लाइक दिस वन, ऐसा कुछ है. और इसमें नाइट्रेशन करा रहा हूं मैं HNO3, HNO3 एंड H2SO4 बनेगा प्रोडक्ट. CH3 NO2, ठीक है, और प्लस CH3NO2. आपको बोला ना मैंने कि आर्थो और पैरा दोनों पे होगा सब्स्टिट्यूशन, ऐसा कर लिया, ठीक है. अब यहां पे जो मिला ये कैसा है, आर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, आपको दिख रहा है ये आर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, राइट ना, यहां पे मिल गया आर्थो पे और पैरा पे, दोनों का मिक्सचर मिल जाएगा, ठीक है. तो ये कंडीशन हो गया. अभी नेक्स्ट जो कंडीशन आएगा वो माइनस एम या माइनस आर का सेकेंड पॉइंट हम लिखने जा रहे हैं, दैट इज व्हाट, व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ ग्रुप ऑफ माइनस आर और माइनस एम, ठीक है. ये ग्रुप क्या करते हैं, विड्रॉ द इलेक्ट्रॉन्स ऐसा लिखेंगे, दीज ग्रुप्स आर इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप. राइट, ओके, दीज आर द इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप. हाँ, सो इट मींस व्हाट, एग्जांपल लेते हैं, जैसे मैंने ले लिया यहां पे NO2 का, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, यहां पे ले लिया मैंने S डबल बॉन्ड ओ ओ एच, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, दिस इज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, दिस इज ऑल्सो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, राइट. सम मोर इंपॉर्टेंट पार्ट, सी एक्स थ्री इज ऑल्सो माइनस आर ग्रुप ड्यू टू रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन, ये आपको पता है, मैंने बताया भी था. हाइपर कंजुगेशन में आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था ये, ठीक है. अब इससे इसके ऊपर इफेक्ट क्या गिरेगा, व्हाट इफेक्ट विल क्रिएट हियर, लाइक दैट अगर यहां पे मैंने बेंजीन ले लिया और यहां पे कोई इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप है विच आर शोइंग दिस माइनस आर या माइनस एम,
सो आपको पता है कि यहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसा फॉर्म होगा, मैं इसको और डिटेल में बनाता हूँ. सी दिस पार्ट, आई एम टेकिंग लाइक दिस वन. जरा समझ लो इसको. हियर आई एम टेकिंग दिस एन डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पे है ओ. ठीक है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज. ठीक है, ये देखो यहाँ पे. अब यहाँ पे प्लस है, कैसे क्रिएट होने वाला है देखो यहाँ पे. ये यहाँ पे प्लस होता है बेटा और यहाँ पे माइनस होता है. ठीक है, होगा क्या, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ये इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करेगा और ये यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा. नाउ इट गिव द रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर लाइक, कैसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दे रहा है जरा देखो ध्यान से. डबल बॉन्ड आ गया, एन आ गया, यहाँ पे सिंगल आ गया, यहाँ पे ऑलरेडी था, इसमें कोई डिफरेंस नहीं आया. तो हियर इज व्हाट माइनस और हियर इज व्हाट प्लस. ठीक है, वो तो है ऑलरेडी. अब यहाँ पे क्या क्रिएट हो गया बेटा देखो यहाँ पे ध्यान से देखना. यहाँ पे प्लस आ गया बिकॉज ऑफ द शिफ्टिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन और ये यहाँ पे आ गया. अब फिर से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर फॉर्म होगा, यहाँ पे ये बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट होगा तो स्ट्रक्चर क्या फॉर्म होगा अपने पास. डबल बॉन्ड नाइट्रोजन ओ माइनस ओ, यहां पे डबल बॉन्ड आ गया और यहां पे क्या आ गया प्लस. अब देखो ध्यान से, ये माइनस प्लस है ऑलरेडी है और यहां पे माइनस क्रिएट हो चुका है. ठीक है, अब ये बॉन्ड शिफ्ट होगा यहां पे. नाउ अगेन गिव द रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर. ठीक है बेटा, माइनस प्लस, ये माइनस है और यहाँ पे क्या आ चुका है बेटा यहाँ पे ये और ये, यहाँ पे प्लस आ गया. अब जरा देखो यहाँ पे ध्यान से और बताओ मुझे, अगर मैं यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल को अटैक कराने की कोशिश कर रहा हूं तो कहाँ पे अटैक करेगा इलेक्ट्रोफाइल जो प्लस है. अब ये आर्थो पे और पैरा पे नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी प्लस चार्ज है, और अगर आर्थो पैरा पे प्लस है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा कहां पे है, मेटा पोजीशन पे है. आर यू गेटिंग माय पॉइंट. सी, बिकॉज ऑफ द इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीजेस एट मेटा पोजीशन बिकॉज आर्थो एंड पैरा पोजीशन इज व्हाट पॉजिटिव चार्ज आयन. सो इलेक्ट्रोफाइल नाउ अटैक ऑन व्हाट, मेटा पोजीशन. आई होप आई अंडरस्टूड दिस पार्ट राइट. समझ में आई पेदी बात. So this is called what, meta directing group. अब जो इलेक्ट्रोफाइल आएगा वो मेटा पे डायरेक्ट मेटा पे अटैक करेगा, आर्थो और पैरा पे नहीं करेगा क्योंकि वहां पे तो पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया. ठीक है, एक्टिवेटिंग पावर देखो यहाँ पे कैसे है. देखो जैसे यहाँ पे डीएक्टिवेटिंग पावर है और ये डीएक्टिवेटिंग ग्रुप होता है, मेटा डायरेक्टिंग एंड डीएक्टिवेटिंग. कौन से ग्रुप, माइनस आर वाले. ठीक है, कैसे यहां पे डीएक्टिवेटिंग पावर, डीएक्टिवेटिंग पावर कैसा यहां पे देखो यहां पे. एनएस थ्री प्लस इज ग्रेटर देन NHR, NH2R plus, that will be greater than N plus R3, that will be greater than NO2, that will be greater than CF3, greater than CN, greater than SOCH, that is greater than CHO, that is greater than CO, ketonic group. That is greater than chlorine, than bromine, than iodine. This part.
ठीक है, इतनी बातें समझ में आ गई? यस सर। वेरी गुड। ठीक है, तो आज इतना ही करते हैं हम लोग, इसके बाद नेक्स्ट पार्ट हम लोग नेक्स्ट टाइम करेंगे। ठीक है, ओके, थैंक यू।